अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू आवर चैनल टैलेंट एंड नॉलेज। उम्मीद है मेरे तमाम लिस्टनर्स खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला से दुआ है हम सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखें, तंदुरुस्ती और ईमान वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए, आमीन। अल्लाह तबारक तआला ने ह्यूमन बॉडी में जो सिस्टम्स रखे हैं उनमें एक सिस्टम स्नीजिंग यानी छींकने का है। तो जब भी किसी मुसलमान भाई को छींक आए उसे अल्हम्दुलिल्लाह बोलना चाहिए। कोशिश तो ये करे कि ये अपने मुंह में बोले, लेकिन अगर बाय चांस वो बुलंद आवाज़ में भी अल्हम्दुलिल्लाह बोलता है तो पास बैठे शख्स पर वाजिब है कि वो उसके जवाब में यरहमुकल्लाह बोले। तो हमें अपनी ज़िंदगियों में इन चीज़ों की आदत बना लेनी चाहिए। दुआ में याद रखिएगा। जज़ाकल्लाहु खैरन।